रमजान निमित्त मालेगाव पोलीस प्रशासन तर्फे मुस्लिम बांधवांना रोजा सोडण्यासाठी आज इफ्तार पार्टीचे आयोजन करण्यात आले होते पोलीस नियंत्रण कक्ष आवारात हा कार्यक्रम घेण्यात आला कार्यक्रमाला प्रमुख पाहुणे म्हणून जिल्हा पोलीस अधीक्षक दराडे यांच्यासह मालेगाव महापौर शेख रशीद अपर जिल्हाधिकारी दिलीप स्वामी आयुक्त संगीता धायगुडे आदी उपस्थित होते सुफी गुलाम रसूल यांनी रोजा अफतारी व रमजानचे महत्त्व महत्व सांगितले अप्पर पोलीस अधीक्षक हर्ष पोतदार उप अधीक्षक गजानन राजमाने अजित हगवणे यांनी उपस्थितांचे स्वागत केले सुफी गुलाम रसूल यांनी धार्मिक संदेश दिल्यानंतर मुस्लिम बांधवांनी रोजा सोडला या कार्यक्रमात शहरातील नगरसेवक शासकीय अधिकारी सामाजिक कार्यकर्ते आदी सहभागी झाले होते मैं दो तो अफसा अच्छा से सूचना बन के दरखास्त रखने वाला सूचना यह है कि आप मीटिंग है अमन कमेटी अमन कमेटी बोले तो शहर के अंदर पे क्या होने होने वाला वाला है तो है और कब ये कोई पता के नहीं होता सब अचानक और भयानक होता मगर उसके नुकते पहले ही नजर आते हैं उसके ऊपर प्रशासन ने गौर किया तो बहुत ही अच्छा है मस्जिद में भगवान नजर आए मुल्ला को मस्जिद में भगवान नजर आए पंडित को मंदिर में रहमान नजर आए सूरत ही बदल जाए इस दुनिया की अगर इंसान को इंसान में इंसान नजर आए लिख रहा हूं मैं अंजाम जिसका दल आगा जाएगा लिख रहा हूं अंजाम जिसका दल आगा जाएगा मेरे लघो का हर कतरा देश में बदलाव आएगा नासिक जिले में बदलाव जाएगा कि आप इस रमजान ईद के दौरान आपके मन प्रदर्शन करें पिछले महीने में, में मेरा नासिक के एसपी करके शासन की तरफ से आदेश हुआ नासिक मेरा नासिक सिटी में, में मेरा घर ही है तो मैंने कभी उम्मीद में नहीं की थी कि अपने घर में जाके अपने मिट्टी के लोगों की सेवा करने का मौका मिलेगा और दोस्तों यहाँ पे हमारे बहुत सारे तो जो शानदा शक्ति के मित्र है रईस भाई है हरीश भाई है, भाई है, हैं। मन से जो की है कुछ ट्रैफिक के बारे में बोला है लेकर शॉप के बारे में बोला है कुछ शायरी पद से हुई है मैं आप सब लोगों को पुलिस की तरफ से आश्वासन देता हूँ कि छोटी सी छोटी आपकी समस्या रही किसी भी किसी भी समय राके आप कभी भी हमको कॉन्टेक्ट कीजिए हमारे जो अभी की जो टीम है हम लोग एक अच्छी टीम आप लोगों के साथ बनाकर इस शहर में आपकी ट्रैफिक की समस्या हो आपकी तो महिलाओं की समस्या हो तो सबको दूर करने के लिए हम लोग चौबीस घंटा एक रात तक आपकी सेवा में यहाँ पे हाजिर है मैंने तो तो आज उनको बोला कि आज बड़ी रात है आज गढ़ तक पटना तो चलेगा अधिकारेगा लोगों के साथ दिल के पाएंगे लोगों के साथ चलो लोग आपको बुलाएंगे आपका स्वागत करेंगे और तो आपको दो बातें बताएंगे उसमें आप ही का तो फायदा है आपको एरिया पता चलेगा आपको बाथलूम पाना पड़ेंगे तो आप सबके लिए मैं यहाँ पे जो रमजान पाक महीना चल रहा है आप सब लोगों को बधाई देता हो आने वाले जो रमजान ईद है भी हम ये रहेंगे आपकी खुशी में बिल्कुल शामिल हो रमजान ईद या पार्श्वी आयोजित समिति नगर आदरणीय महापौर साहब अपने राज्य मंत्री महोदय माननीय एसपी साहब माननीय एडिशनल एसपी साहब दोनों दिवस सहकारी तहसीलदार उपायुक्त महापालिका या सभागृहात उपस्थित असलेल्या अनेक मान्यवर पत्रकार आम्ही माझ्या गावकऱ्या सारख्या अनेक संस्थांचे पदाधिकारी उपस्थित सर्व मान्यवर सर्वांना माझा नमस्कार यामध्ये आता सुरुवातीपासून अडिशनल एसपी साहेबांनी सुरुवातीला आपल्याला सांगितलं की शांतता प्रस्थापित करण्याकरता आपण सर्वजण या सभागृहाचे मान्यवर आपल्याला कुठली गोष्ट सांगायची गरज नाही आपल्याला काही सांगण्यासाठी आम्ही शांतता समितीची बैठक की आपल्या मार्फत सर्व जनतेला ती माहिती मिळाली पाहिजे आणि त्यांच्याकडून ते सहकार्य मिळालं पाहिजे आणि काही काही जे आपल्याला अनुचित असं वाटतं शंकास्पद हालचाली वाटतात शंकास्पद वस्तू वाटतात याच्यात आवडतोच तुम्ही आम्हाला प्रशासनाला खबरदारी दिली तर आम्ही ताबडतोस त्याच्यावर निश्चितपणे वेळेवर आमचा सर्वांचा प्रयत्न असा आहे की रेस्पॉन्स टाइम जो आहे म्हणजे विषय कुठलाही असो महापालिकेशी संबंधित असून इतर डिपार्टमेंटच्या समोर असो एखाद्या नागरिकांनी एखाद्या लोकप्रतिनिधीने एखाद्या व्यक्तीने आम्हाला इन्फिरमेशन दिलं किंवा आम्हाला फोन केला तर ते फोन आल्याबरोबर त्याच्यावर कारवाई करण्याचा जो रेस्पॉन्स टाईम आहे तो कमीत कमी कसा करता येईल याचा आमचा सातत्याने मागच्या एक दीड वर्षापासून आम्ही प्रयत्न करतो की येणारा तो याचा कार्यक्रम आहे आणि त्यानंतर ते सुद्धा जो आहे ते अत्यंत शांततेत पाहण्या सगळ्यांना आवाहान सर्वां शुभे धन्यवाद पंज महाराष्ट्र राज्य हमारे जिला के एस पी संजय कराडी जी मालेगांव एडिशनल एस पी साथ में हमारे मालेगांव एडिशनल कलेक्टर स्वामी जी कई हमारे राजमानी कारपोरिषद के सभी अधिकारी अमन कमेटी के सभी बुजुर्ग नौजवान नए सदस्य सभी पत्रकार तो बंधु हमारे पहलवान ने कुछ बातें रखी साथ तो साथ में उससे पहले किया कई लोगों ने अपनी बातों को शहर के अमन कैसे रहना चाहिए ये अमन कमेटी के लोग हम तो सबकी सब जवाबदारी साथ साथ में शहर के सभी नागरिकों की खुशी की बात है कि आज जो यहां पर पुलिस लोग बैठे हुए चाहे वो जिला एसपी हो या युवासपी हो इस तो बात सभी क्या है, मैं समझता हूं कि सभी लोग अपनी जिम्मेदारी ढंग से और शहर में निभाए तारीफ करने की बात नहीं राज्य सामाजिक जब से शहर में बहुत सारे लोग घटनाएं घटती थी इनकी कार्रवाई से मैं समझता हूं उसके ऊपर काफी रोक लगा था पैसे मैं समझता हूं अभी जो एडिशन साहब हमारे आए बड़ी खुशी की बात है क्योंकि एडिशन ऐसे बन गए पूरी तरह से काम याद साथ साथ में तो उनका भी मालिकाओं के उन्होंने बताया कि योगदान याद मिले

अपर महोदय सर्व विभाग प्रमुख अधिकारी शांतता समिति सर्वस ज्येष्ठ मंडली उपस्थित बनवा मे अपने सर्वे उपस्थिति साधा वादा प्रमाण शांतता कमिटी या बैठकी अपने घाव शहरा वाता आणि ह्या गोष्टींची आपण काय काळजी घेतली पाहिजे याचा एक रिअर्सन आपण शकतो अशा पद्धतीच्या बैठकीच्या माध्यमातून विचारानंतर त्या ठिकाणी संपन्न होतात आणि निश्चितपणे चांगल्या काही का गोष्टी त्या माध्यमातून बाहेर येत असतात परमेश्वराच्या आणि उपनवाने दुवा असेल मला खात्री आहे ये की येणारा रमजान ईद असेल किंवा पुढचे इतरही जे काही सण आहेत आपल्या मालेगावापासून तर संपूर्ण हिंदुस्थान अतिथी शांततेमध्ये आणि आनंदाने उत्साहपूर्ण वातावरणामध्ये ते निश्चितपणे साजरे होतील याबद्दल कोणाच्याही मनामध्ये ध्येय मागणं शक्य नाही उद्याचं मालेगाव शहर कसं असलं पाहिजे या संदर्भामध्ये काय सूचना आहेत अशी एक बैठक आपण आता निवडणुका होऊन आहे त्याच्यामुळे काही राजकीय स्वरूप देण्याचं काही आता कारण नाही तर मला वाटतं की एक असा नवीन पायदा आपण त्या ठिकाणी पाहूया की जेणेकरून मालेगावचं एक विकसित शहर तुमच्या माझ्या मनातलं जे मालेगाव आहे ते मालेगाव निर्माण करण्याच्यासाठी आपण सर्वजण गळ्यात गळा घालून एकमेकांच्या हातात हात घेऊन प्रगती साधूया मी आपला सगळ्यांचा आभार मानतो आपल्या सगळ्यांना रमजानीच्या हार्दिक शुभेच्छा जय हिंद जय महाराष्ट्र उनको पता नहीं मुझे आती होगी नहीं हो आती होगी शेयर शाइन लेकिन वो मालेगांव के पॉलिटिक्स के जरूर शेयर हैं और जिन्होंने बताया हमें ये जो विकास के काम वो जरूर करके दिखलाएंगे आप महानगर महान, महान पालिका के आयुक्त आयुक्त तो मैडम जो है डिप्टी के सेक्रेटरी के आने के बजे वो टाइम पर यहाँ प्रोग्राम में आ नहीं सके मैं हमारे मालीगांव शहर के एडिशनल एस पी सर साहब को विनती करता हूं कि उनका पुष्प रुच देकर स्वागत करें इस प्रोग्राम के बाद एक बेहतरीन सा प्रोग्राम है जो हिंदू मुस्लिम एकता का एक, एक बेहतरीन नजारा रहेगा मिला जहाँ पर हम सब मिलकर एकता पार्टी रोजा एक तब पार्टी करेंगे रोजा खोजने का प्रोग्राम लेंगे तो अभी सब खड़े रहकर राष्ट्रगीत होगा ने आज हमारे लिए रोज़ाफ्तार पार्टी का अहतमान किया इनका अच्छा सिलाई नहीं अता फरमा और हम सब लोगों ने अल्लाह इतिहाद इतफाक अता फरमा आज सबर की मकदस रात है लहलित अदर की रात है मौलान वाली रात में हम पर रश्मा कर्म फरमा फद फरमा सेहत और सलामती खैर आफ य तस्वीर अता फरमा आफात भलाइयातों मुश्किल हाथ से महफूस फरमा हम सब पर अपना फजल खसूस अता फरमा एक दूसरे के दिल को अल्लाह मिला दे और इस शहर में खूब तरक्की अता फरमा आज जो पुलिस की टीम है मौला इसलिए टीम बहुत अच्छी टीम है इस टीम को तो जो है इस मिल्लत की इस इंसान की खिदमत के लिए और ज्यादा जज्बा अटता फरमा मौला करीब मतनी आता उसमें हम सब लोगों पर अपना फजल खसूसी अटता फरमा इलाही खैर गर्दानी बहुत पेशा है जीलानी इलाही खैर गर्दानी शाह पेशा है जीलानी अफुल आदर जी शह बघरदादे बला उदकर